हेलो व्यूअर्स, तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि पटवारी की भर्ती के लिए अभी कुछ इस्लामी टेस्ट हो चुके हैं, स्किल टेस्ट, और अभी कुछ इस्लामी टेस्ट होने बाकी हैं। तो अपनी पटवारी की टाइपिंग को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए मैं आपको एक वेबसाइट बता रहा हूँ, 10 फास्ट फिंगर्स की बहुत ही एक्यूरेट वेबसाइट है। ये जर्नी आपको अपनी एग्जैक्ट स्पीड के बारे में बताती है। तो आज हम आपको एक ट्रायल करके दिखाते हैं कि हम अपनी स्पीड किस तरह चेक कर सकते हैं। यहाँ पर सिर्फ 1 मिनट का टाइम होता है कि 1 मिनट में आप कितने लफ्ज़ लिख सकते हैं, और फाइनल में आपके पास रिज़ल्ट आ जाता है। तो हम सबसे पहले आपको इंग्लिश टाइपिंग का एक डेमो दिखाते हैं 1 मिनट के लिए। तो लेट अस हम स्टार्ट करते हैं। तो हमारा टाइम शुरू हो चुका है। ये हम जैसे ही लिखेंगे तो हमारा टाइम शुरू हो जाएगा। देखिए दोस्तों, हमारा टाइपिंग का रिज़ल्ट आ चुका है, जो स्पीड है 42 WPM है, और ये 90% एक्यूरेसी के साथ है। तो इस तरह से आप अपनी टाइपिंग स्पीड को इम्प्रूव कर सकते हैं। तो एक मैं आपको सबसे अहम बात बताता चलूँ, वो ये है कि फर्स्ट के मेरी स्पीड यहाँ पर 42 WPM आई है। इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि मेरी स्पीड टेस्ट के दरमियान में 42 ही आउटकम होगी। टेस्ट के दौरान जो स्पीड है, एक तो प्रेशर होता है इन्वायरमेंट का, एक वहाँ पर कुछ वर्ड्स डिफ़िकल्ट से आ जाते हैं, लॉन्ग वर्ड्स, साथ साथ 8 कैरेक्टर्स का एक वर्ड आ जाता है। तो वहाँ पर जो है वो टाइपिंग में थोड़े एडजस्टमेंट में डिफ़िकल्टी हो जाती है। तो इस वजह से एक मशवरा है कि जो है आप स्पीड में 10 का मार्जिन रखें मिनिमम। मीन्स अगर आपको 40 की स्पीड रिक्वायर्ड है टेस्ट के अंदर, तो 10 फास्ट फिंगर्स पर आपकी स्पीड अगर 50 और 51 आ जाती है, तब आप कह सकते हैं कि स्किल टेस्ट के दौरान आपकी स्पीड जो है वो 40 आएगी। लेकिन अगर यहाँ पर 40 आ रही है, तो इसका ये मतलब है कि आपकी स्पीड वहाँ पर 32 आएगी, तो वो पास करना मुश्किल है। तो इस वजह से आप बार बार कोशिश करते रहें, और वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। और इसके साथ ही मैं आपको एक और चीज़ दिखा देता हूँ कि 10 फास्ट फिंगर्स पर हम ये जो है उर्दू में भी टाइपिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ उर्दू इन पेज टाइपिंग टेस्ट ऑनलाइन। जैसे कि आप लिखेंगे तो आपके पास एक वेबसाइट आती है, टाइपिंग टेस्ट उर्दू 10 फास्ट फिंगर्स। यहाँ पर आप क्लिक करें तो यहाँ पर एक आपके पास ये उर्दू में लिखे हुए आ जाते हैं। तो इस यहाँ पर जैसे ही हम लिखना शुरू करेंगे तो हमारी टाइपिंग स्पीड शुरू हो जाएगी। इस पर टाइपिंग करने में एक मसला ये है कि यहाँ पर अगर आप लिखेंगे, फर्स्ट टाइम मैं लिखता हूँ यहाँ पर, तो ये इंग्लिश में लिखता है। तो इस मसले का ये हल है कि आप जो है पाकिस्तान उर्दू इंस्टॉलर ऐप डाउनलोड करें। वो जब डाउनलोड आप कर लेंगे तो आप यहाँ पर जाएंगे, और यहाँ पर आप देखेंगे इंग्लिश यूएस। यहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके पास उर्दू पाकिस्तान का ये आ जाएगा। अब यहाँ पर आप रिमूव करेंगे तो
ये रिन्यू करेंगे और इसके बाद आप यहाँ पर अब उर्दू में टाइपिंग टेस्ट कर सकते हैं। तो हम ये 1 मिनट का टाइपिंग टेस्ट आपको करके दिखाते हैं। इससे आपको ये आइडिया होगा कि 25 की स्पीड से यानी कि कितनी रफ्तार से लिखा जाए तो वो 25 की स्पीड होती है। तो मैं शुरू करता हूँ। एक डेमो सी जे सी ए सी वाव रे जे दाल ओ रे पे ये पे काफ रे दाल अलिफ जे लाम दाल नून है ये है वाव नून अलिफ काफ है ये नून जे नून अलिफ रे काफ है नून ला काफ अलिफ नून से नून काफ शिफ सी और काफ स्वाद बे है अलिफ नून काफ से अलिफ काफ रे जे तीन काफ अलिफ रे बा अलिफ एन ते बे दाल जे और शाम बे अलिफ दाल शीन अलिफ बे ते अलिफ दाल और काफ शिफ के काफ अलिफ शिफ्ट सी अलिफ नून रे बा काफ नून अलिफ नीम काफ दाल जे नून अलिफ काफ नीम रे के काफ जे नून अलिफ दाल बे शिफ्ट के तीन नून जे और जी दोस्तों, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरी जो टाइपिंग स्पीड है वो 35 वर्ड्स पर मिनट आई है। तो ये इसमें से जब मैं 10 डिडक्ट करूँगा तो मेरी स्पीड 25 आती है। इसका मतलब है कि स्किल टेस्ट के दरमियान मैं अभी बाउंड्री स्टेज पर हूँ 25 की स्पीड पर। तो इसका मतलब है आपको अपनी स्पीड इम्प्रूव करनी पड़ेगी। इसे जब यहाँ पर 40 पर आ जाएगी तब आप श्योरिटी के साथ कह सकते हैं कि 35 WP है। और कुछ बातों का इसमें आपको ख्याल ये रखना है कि ये जो है उर्दू टाइपिंग में जब आप लिखते हैं, फर्स्ट स्क्रीन में आप लिखता हूँ अलिफ और पे, और इसमें ये यहाँ पर मैं पाकिस्तान उर्दू इंस्टॉलर यूज़ कर रहा हूँ। अब अलिफ मद आ लिखने के लिए मुझे एक दफ़ा अलिफ दबाना पड़ता है और एक दफ़ा शिफ्ट प्रेस करके ए दबाना पड़ता है। यहाँ पर शिफ्ट प्रेस ए करेंगे तो अलिफ मद आ जाएगा, लेकिन अगर आप इन पेज यूज़ कर रहे होंगे तो आपको ये 2 बार करना पड़ेगा। पहले एक खाली दबाना पड़ेगा और ये दूसरा शिफ्ट ए प्रेस करना पड़ेगा। तो यहाँ पर जो है कीबोर्ड दूसरा है, लेकिन हमने जो है वो सिर्फ इन पेज के कीबोर्ड को ही फॉलो करना है। तो ये अलिफ मद आ की यहाँ पर एक मिस्टेक समझी जाती है। तो इसके साथ हमारी आज की वीडियो का इख्तिताम होता है। हमें दुआ में याद रखिएगा और बहुत बहुत शुक्रिया। और चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। इसके साथ हमारी आज की वीडियो का इख्तिताम होता है और मैं अभी इस वीडियो को एंड कर देता हूँ।